नमस्कार दोस्तों, फॉर लाइफ चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि बच्चों को सर्दी में ठंड लगने के कारण जुकाम या खांसी होने पर क्या करें। अक्सर छोटे बच्चों को सर्दी जल्दी लगती है और वो धूल और मिट्टी के चपेट में और इन्फेक्शन के संपर्क में बहुत जल्दी आते हैं और एक बार ये खांसी शुरू हो जाए तो जल्दी जल्दी रुकती नहीं। कई बार तो बच्चों को रात को सोना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे आसान नुस्खे के बारे में जो बच्चों को बहुत राहत दे सकता है खांसी और जुकाम में। इसके लिए हमें क्या चाहिए? कपूर थोड़ी सी और थोड़ा सा सरसों का तेल। अब हमें कपूर और सरसों के तेल को गर्म करना है। अब हमें इसे कैसे गर्म करना है? हमें एक बड़ा बर्तन लेना है, उसमें पानी को उबालना है। उसमें हमने सरसों के तेल को एक बाउल में डाल के रखना है और इसमें थोड़ी सी कपूर डालनी है और इसे अच्छी तरह से गर्म करना है। सरसों के तेल में जो कपूर है वैसे भी अच्छी तरह से घुलती नहीं है, इसलिए बेशक ना घुले, हमें सिर्फ इसकी महक चाहिए सरसों के तेल में। अब जब हम इसको उबालते हैं, हमने यहाँ जब हम इसे गर्म करते हैं तो ये इस तरह से दिखाएगा। अच्छी तरह से घुलती नहीं है पर हमें इसकी महक आने लगती है सरसों के तेल में। तो हमें जब ऐसी मिल जाए इस तरह से, तो अब हमारा ये जो तेल है ये तैयार है। और हाँ, इसे कभी भी सीधा गैस पर गर्म मत करें, क्योंकि ये जो दोनों पदार्थ हैं, ये तेल और कपूर, ये आग के संपर्क में बहुत जल्दी आते हैं, बहुत जल्दी आग पकड़ने वाले पदार्थ हैं, इसलिए प्लीज़ थोड़ा ध्यान रखें। अब जब ये अच्छी तरह से हल्का सा इसका कलर भी आने लगे तो ये मिल जाए, तो अब हमें गैस बंद कर देनी है और हमें इसे नीचे उतार लेना है। और अब कपूर वाला तेल तैयार है। इसे आप बच्चों के पीठ और छाती पर रात को सोते समय लगाएं और हल्की हल्की मालिश करें। आप चाहें तो इसे हल्का सा गले पर भी लगा सकते हैं। इससे बच्चों का गला खुल जाएगा, बच्चों को सांस खुलकर आएगी और खांसी में बहुत आराम मिलेगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने जाना कि तेल और कपूर किस तरीके से मददगार हैं बच्चों के लिए खांसी और जुकाम में। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर करें ताकि इस वीडियो की जानकारी और लोगों तक पहुंच सके। कमेंट जरूर करें और हमारे फॉर लाइफ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी नई नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।